Mapoli Trophy 2018. This is live by Prince Movies. All cameramen doing very good work in this tournament. Welcome to all of you once again on behalf of Mapoli Cricket Club, all Mapoli sports clubs. This is day number 4, and we are heading towards yet another big match of Pool B between KK Sports Walshind and Jai Bajrang Kariwali. Remind you that Walshind team won the toss and they have decided to bowl first. Openers are out there to open the innings for Jai Bajrang Kariwali. Akshay and Parshu. It is going to be an experienced campaigner of KK Sports Walshind, Vilas, into the attack. And here we go, first ball of the match. That's a good ball, but equally well played, straight down the ground. What a good shot that is. 4 runs. Perfect start for the batsman. Akshay gets off the mark with a boundary. Wasn't a bad ball at all. It was pitched up. It was very full. And the mid off fielder was slightly wider. He beat that fielder very nicely. Back past the bowler. Have a look at that. Just away from that fielder at mid off. Trying to go over the onside. A little bit inside edge, ball travel down to wide mid on, and before fielder can pick up there, he gets a single. Akshay moves up to 5. His partner Parshu taking the guard from the umpire. It's 5 without loss, Jai Bajrang Sports Kariwali. It's been a great day once again here at the Fauji Cricket Ground of Mapoli. Going for a big one. Missed the line of the ball completely. Ball hit on his body and it's a leg bye. It's a power play going on. Only 2 fielders are permitted outside the 30-yard circle. Man at long on and man at deep mid wicket. These are the 2 fielders patrolling the boundary. 4 men inside the ring on the offside, 3 on the on. Next ball. Good ball, and he gets a wicket. Inside edge and straight to the wicket keeper. Simple catch for the wicket keeper. First wicket goes down for Jai Bajrang Sports Kariwali. The danger man Akshay is out for 5, and it's 6 for the loss of 1 wicket. Have a look at that. It was an angling delivery, played across the line. Very thin edge, and good decision by umpire Gokul Patil. So disappointment there for the fans of Kariwali team. An early breakthrough for Vilas, for KK Sports Walshind. New batsman in is captain of KK's JB Sports Kariwali, Mahesh Bhola. A very famous cricketer he is. He's got thumbs of experience under his belt and can be very devastating with the bat. Taking the guard from the umpire. Lovely conditions for the game of cricket. Bright sunshine on the ground. Vilas right arm round the wicket. Fraction shot just opening the face of the bat. Runs it down to backward point and gets a quick single. Not much pace from the bowler. Slightly shorter length. Batsman adjusting his shot, checking his stroke at the last moment, and open the face of the bat.
He also opens his account with that single. Score slowly moves up to 7 for the loss of one wicket. We are still in the first over of the match. Nicely driven down to mid-off. Good work by the fielder. Good cricket all around. Good delivery, good shot and good fielding as well. That marks end of very successful over from Vilas. It's 8 without for the loss of one wicket. 8 run, 1 wicket ki nuksan par. Jay Bajrang Sports karivli toss haar kar pehle ballebazi karti hui. KK Sports Walshin ke saamne. Iske baad hone wala mukabla Zun Andur ki Sports aur Kharbao ke beech mein. Shailesh Gaikwad unke mitra unke saath hai, Ram Gharat. Vicky Sports Lonard ke captain bhi hai. और लोना टीम ने बढ़िया प्रदर्शन किया आज के पहले मैच में. गावदेवी स्पोर्ट्स यवई टीम को मात दी. जून अंदुर की टीम के कैप्टन और खारबाव टीम के कैप्टन, आप दोनों से निवेदन है, आपको तुरंत कमेंट्री बॉक्स से संपर्क करना है. बिल्कुल आदर्श परिस्थितियां है खेल के लिए. फील्डिंग को खोल दिया है जैसे ही पावर प्ले समाप्त हुआ है. फील्डिंग को खोल दिया है कैप्टन नेवाल सिंह टीम के. समय लेते हुए वहां पर खिलाड़ी, समय के मामले में सहयोग करना है. अंपायर्स को भी इस बात का ख्याल रखना है. 20 मिनट के अंदर एक पारी समाप्त होनी चाहिए. पंडित आए हैं अटैक पर. उठा दिया है गैप में खेला हुआ शॉट. पहले बाउंस पर दो खिलाड़ियों के बीच में से और उनके ऊपर से 4 रन. बहुत ही बढ़िया शॉट इस पारी में लगने वाला ये दूसरा चौका. स्कोर बढ़ता हुआ 12 रन एक विकेट के नुकसान पर. कारिवली टीम जहां से कई बड़े बड़े खिलाड़ी हमने देखे हैं सिटी क्रिकेट में, अभी भी खेल रहे हैं. एक बड़ा गांव है और बड़े बड़े खिलाड़ी कारिवली टीम के लिए खेलते हैं. फिर से ऑनसाइड में खेलना चाहते थे. रन आउट का अवसर गवाते हुए वहां पर गेंदबाज और विकेटकीपर. विकेटकीपर ने थ्रो किया लेकिन थ्रो को कलेक्ट नहीं कर सके गेंदबाज. कलेक्ट करते तो निश्चित रूप से बैट्समैन रन आउट हो जाते क्योंकि काफी दूर थे. लेग बाय के रूप में रन आता हुआ. रन संख्या 13 एक विकेट के नुकसान पर. पहला ओवर बहुत अच्छा रहा विलास का. पहली गेंद पर चौका लगा था, उसके बाद बहुत अच्छी वापसी. सटीक लाइन पर रखा था गेंदों को, सटीक लेंथ पर रखा था. स्ट्राइक इस समय महेश भोला के पास. सामना करते हुए पंडित का हल्की सी शॉट थी लेकिन उसको पुल करने के प्रयास में डॉट बॉल खेल बैठे. उछाल जो है वो थोड़ा सा अनइवन अब नजर आ रहा है. पहला विकेट जो गिरा हमने देखा अक्षय कॉट बिहाइंड वे इनसाइड एज लगा. ज्यादातर बल्लेबाज हालांकि टॉप एज लगकर विकेटकीपर के हाथों में कैच आउट हुए हैं या फिर बाहरी सिरे लगे हैं. इस बार सामने उछाल दिया है लॉन्ग ऑफ के ऊपर से जाएगी. जी हाँ 6 रन. बहुत ही बेहतरीन शॉट. कहीं ना कहीं हवा भी अब बल्लेबाज की दिशा से सामने थोड़ी सी तेज बहती हुई तो उस हवा के साथ भी शॉट खेला गया था. संपर्क बढ़िया था, टाइमिंग शानदार थी. महेश भोला का यह पहला सिक्सर, इस मैच का पहला सिक्सर. कारिवली टीम का स्कोर उछलता हुआ 19 रन एक विकेट के नुकसान पर. गगनभेदी शॉट. इस बार स्वीप करने की कोशिश.
उत्साह में थोड़े से ऊपर उछले थे, वहां पर विकेट कीपर अपील कर रहे थे, लेकिन अंपायर की सहमति नहीं, एक रन पूरा करते हुए बैट्समैन। बीस रन बने हैं यहां से, और 20-25 रन तो निश्चित रूप से जोड़ना चाहेंगे और वो बन भी सकते हैं क्योंकि इस ओवर के बाद और दो ओवर्स का खेल होना बाकी है। जय बजरंग कारीवली टीम के लिए कल्पेश नाइक ने हार्दिक शुभकामनाएं भेजी है। ऑफ वाली उठा दिया है डीप मिड विकेट पर फील्डर, कोई गलती नहीं, रिवर्स कप में कैच लेते हुए वहां पर फील्डर, और ये दूसरा झटका लगता हुआ जय बजरंग कारीवली टीम को। सात रन बनाकर आउट हुए परशु, मिड विकेट के ऊपर से छक्का लगाने का प्रयास था लेकिन सीधे फील्डर के हाथ में खेल बैठे। दो ओवर के बाद 20 रन दो विकेटों के नुकसान पर। ये देखिए हाफ वाली थी, ऑफ स्टंप पर थी, उसको ऑन साइड में उछाल दिया था, मिडल नहीं कर पाए, थोड़ी सी गेंद बल्ले के अंदर लगी है, बल्ले के बीचों बीच लेते तो शायद ये 6 रन मिल सकते थे, लेकिन क्रिकेट के खेल में अगर और मगर के लिए जगह नहीं होती है, जो हुआ सो हुआ, जो होगा वो देखा जाएगा। इसके बाद दूसरे राउंड का मुकाबला जूनांदुर की स्पोर्ट्स और खारबाव के बीच में, हालांकि खारबाव टीम के लिए पहला मैच रहेगा, जूनांदुर की टीम ने एक मैच जीता है। केतन आक्रमण पर आते हुए तीसरे ओवर के लिए, अंदर की जानी फ्लाई थे गेंद को, पैर पर टकराई लेकिन लेग स्टंप को छोड़कर निश्चित रूप से जा रही थी, तो अफील में ज्यादा दमखम नहीं था, लेग बाय का इशारा, गेंदबाज को भी पता था कि विकेट तो मिलने वाला नहीं है क्योंकि लेग स्टंप के बाहर जा रही थी गेंद। सामना करते हुए कैप्टन महेश, दिशा से भटके और उस पर पड़े फटके, फील्डर के ऊपर से 6 रन, फुल टॉस गेंद, वो भी लेग स्टंप के बाहर, महेश बोला जैसे बल्लेबाज उसको कैसे जाने देते, डीप बैकवर्ड स्क्वायर लेग के ऊपर से उछाल दिया था, हालांकि काफी देर गेंद हवा में रही थी, फील्डर ने कोशिश भी की थी छलांग लगाकर कैच लेने की लेकिन फील्डर के पहुंच से बाहर। ये देखिए किस तरह से ऑफ स्टंप के बाहर आ गए थे, गेंद लेग स्टंप के बाहर जा रही थी, उस पर बल्ला फेंक दिया, बल्ला चलाया और बढ़िया कनेक्शन, इस बार अच्छी गेंद, अच्छी वापसी, काफी अच्छा क्रिकेट इस मैच में अभी तक देखने को मिला है। गेंदबाज भी पूरी कोशिश करते हुए बल्लेबाज को छकाने की, और बल्लेबाज भी बड़े शॉट्स में यहां पर विश्वास रखते हुए, ओ फुल टॉस गेंद थी, इस पर भी बड़ा शॉट लग सकता था लेकिन मिडल नहीं कर पाए, दो की कोशिश, दूर से फील्डर आए थे फील्ड करने के लिए और आसानी से दो रन पूरे कर लिए दोनों बल्लेबाजों ने, बढ़िया दौड़ विकेटों के बीच में, महेश भोला और सचिन के बीच में, दो रनों से बढ़ता हुआ स्कोर 29 रन 29 दो विकेटों के नुकसान पर। पहले ओवर का जहां तक सवाल है, सिर्फ 8 रन आए थे पावर प्ले में, उसके बाद पंडित के ओवर में 12 रन, इस ओवर से अभी तक 9 रन, लीडिंग एज गेंद हवा में, ओ दो खिलाड़ियों के बीच में जाकर गिरी, किस्मत वाले हैं महेश भोला, पॉइंट से फील्डर दौड़े थे, खुद गेंदबाज भी चले गए थे लेकिन कोई भी पहुंच नहीं पाया, एक दूसरे का मुंह ताकते रह गए वहां पर दोनों भी खिलाड़ी। एक रन से बढ़ता हुआ स्कोर 30 रन दो विकेटों के नुकसान पर। पहले दो दिनों का जो खेल हुआ था, खासतौर पर पहले दिन के खेल में ज्यादा स्कोर नहीं हो रहा था लेकिन दूसरे दिन के खेल में कुछ अच्छे स्कोर हमने देखे, कल तो एक मैच में 76 रन भी देखने को मिले। इस टूर्नामेंट का सर्वाधिक टीम टोटल जो है वो 76 रन है अभी तक कोशिम्बे टीम के नाम, और वो मुकाबला केवल 9 रन से जीती थी कोशिम्बे टीम, अच्छा जवाब दिया था कुंदे स्पोर्ट्स ने। पोल्टॉस गेंद हवा में खेलना चाहते थे लेकिन जमीनी रास्ते से डीप स्क्वायर लेग पर चली गई, अच्छे मौके आए इस ओवर में बल्लेबाजों के पास, उसमें से एक गेंद पर छक्का जरूर जड़ा महेश भोला ने लेकिन जो दो अन्य फुल टॉस गेंदे थी उस पर सिर्फ सिंगल और डबल ही बने,
तीन ओवर के बाद 31 दो विकेटों के नुकसान पर। अगले मैच के टॉस के लिए मैं दोनों भी टीमों के कप्तानों से रिक्वेस्ट करता हूं कि आपको टॉस बॉक्स में जाकर बैठना है, खारबाव टीम के कैप्टन और जू नंदूर की टीम के कैप्टन। बारहवें खिलाड़ी इस समय मैदान के अंदर ड्रिंक्स लेकर चले गए हैं, तो इसलिए खेल थोड़ी देर के लिए रुका हुआ है। रन रेट इस समय 10.33, जिसे एक खुशी निश्चित रूप से बैटिंग साइड टीम को मिलती है कि 10 या उससे ज्यादा प्रति ओवर के हिसाब से रन्स बनाए हैं। आखिरी ओवर की बागडोर संभालेंगे कमलेश। कमलेश एक ऐसे खिलाड़ी है, इनकी वजह से भी कई लोग इस टीम को जानते हैं, केके स्पोर्ट्स वालशिन। कमलेश का नाम सुनते ही मतलब ऐसे सामने आ जाती है वालशिन टीम, बड़े खिलाड़ी माने जाते हैं वालशिन टीम के। कमलेश अच्छे ऑलराउंडर है। सामना करेंगे बैट्समैन सचिन, राइट आर्म राउंड द विकेट और शायद कदम चूक गए हैं। जी हाँ, डेड बॉल का इशारा। कमलेश की पहली गेंद राइट आर्म राउंड द विकेट, ऑफ स्टंप के काफी बाहर, वाइड गेंद राउंड द विकेट कर रहे हैं और बाहर निकालने की कोशिश, बाहर निकाला लेकिन पहले ही गेंद काफी बाहर टप्पा खा रही थी, तो अंपायर के मन में कोई ज्यादा शंका नहीं थी। जैसे ही गेंद पीछे चली गई वाइड घोषित किया अंपायर ने, और यह पहली अतिरिक्त गेंद, पहला अतिरिक्त रन इस पारी में बनता हुआ। लीजिए अब तो शुरुआत हो गई है, तो एक और लगातार दूसरी वाइड गेंद कमलेश द्वारा। पहले तीन गेंदबाजों ने एक भी वाइड गेंद नहीं की थी, चौके छक्के लगे ये अलग बात है लेकिन डिसिप्लिन जरूर देखने को मिला गेंदबाजी में। फिजूल के रन खर्च नहीं किए थे लेकिन यहां पर कमलेश फिजूल के रन खर्च करते हुए। दोपहर का सत्र है, तेज और कड़ी धूप इस समय मैदान में। इस बार अक्रॉस द लाइन खेलने के प्रयास में थे, गेंद बल्ले पर आई नहीं, डॉट बॉल। बेहतर दिशा के साथ किया, बेहतर लंबाई पर भी रखा। लेंथ तो पहली गेंद से ठीक ठाक थी लेकिन लाइन का ही सवाल था। अभी भी 5 गेंदे पारी में शेष, कम से कम 10-12 रन जोड़ना चाहेंगे सचिन और महेश। ओ भीमर गेंद डक किया, तो ये होता है टेनिस क्रिकेट खेल में, ये होता है अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट में। हम देखते हैं कि बाउंसर गेंदबाज करते हैं तो बैट्समैन डक करते हैं, लेकिन यहां पर भीमर पर डक करना पड़ा और कई गेंदबाजों ने भीमर गेंद देखी है। ये थोड़ा सा समझ से परे है कि क्यों इतनी ज्यादा भीमर गेंदे हो रही है। फ्री हिट का इशारा आया, स्कोर 35 रन दो विकेटों के नुकसान पर। फ्री हिट का मौका है महेश के पास, महेश भोला 2 छक्के लगा चुके हैं अच्छी पारी खेलते हुए, कप्तानी पारी। कमलेश राइट आर्म ओवर द विकेट इस बार, बढ़िया गेंद यॉर्कर लेंथ, लीडिंग एज लगा है 2 की कोशिश यहां पर और तेज दौड़, 2 रन पूरे होते हुए। बहुत अच्छी गेंद थी लेकिन उसके बावजूद भी 2 रन बनाने में कामयाब रहे महेश भोला। फ्री हिट था, फ्री हिट पर बोल्ड भी बैट्समैन आउट नहीं होता है लेकिन जब यॉर्कर लेन गेंद आती है तो बैट्समैन की पहली सोच यही रहती है कि अपने विकेटों को बचाए। फुल टॉस इस बार भेज दिया है, शानदार शॉट, ताकतवर शॉट, 6 रन। कोई मौका नहीं था फील्डर्स के पास, डीप स्क्वायर लेग पर फील्डर थे, डीप मिड विकेट पर फील्डर थे लेकिन जैसे ही गेंद बल्ले पर लगी थी उस पर 6 रनों की मोहर लग चुकी थी।
महेश बोला के बैट से निकलने वाला ये तीसरा छक्का और दूसरे गेंद की मांग करते हुए अंपायर गोकुल पाटिल, क्योंकि काफी दूर भेज दिया। ये देखिए शक्तिशाली प्रहार, 6 रनों से बढ़ता हुआ स्कोर 43 रन 2 विकेटों के नुकसान पर। विकेटों का पतन हम देखें तो पहला विकेट 6 पर गिरा था, जल्दी अक्षय आउट हो गए थे 5 रन बनाकर। उसके बाद 14 रनों की पार्टनरशिप दूसरे विकेट के लिए, 20 पर दूसरा विकेट गिरा और अभी तक तीसरे विकेट के लिए अभिजीत 23 रनों की पार्टनरशिप सचिन और महेश भोला के बीच में, और ज्यादातर रन महेश भोला ने ही बनाए हैं इस पार्टनरशिप में। सचिन का योगदान केवल 3 रनों का है, एक एंकर की तरह वो खड़े हैं मैदान में एंकर का रोल अदा करते हुए। ज्यादा से ज्यादा स्ट्राइक उन्होंने महेश भोला को देने की कोशिश की है और उसका अच्छा लाभ उठाया है महेश भोला ने। पच्चीस पर बल्लेबाजी करते हुए कैप्टन महेश, इस बार यॉर्कर लेंथ ऑफ स्टंप के बाहर, तो आसान गेंद नहीं है। 2 गेंदे हमने देखी है उन्होंने यॉर्कर लेंथ डाली है, लेकिन वो तो चाह रहे होंगे कि 6 के 6 यॉर्कर लेंथ गेंदे डाले, लेकिन वो उतना आसान काम होता नहीं है किसी भी गेंदबाज के लिए। ग्रामीण क्रिकेट हो, सिटी क्रिकेट हो, अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट हो, 6 के 6 गेंदे यॉर्कर लेंथ डालना बहुत ज्यादा एनर्जी खर्च होती है। और इस बार पिकअप शॉट, व्हाट अ शॉट, 6 रन, शानदार बल्लेबाजी। गेंद की लेंथ को बहुत जल्दी पिक कर लिया था, ऑफ स्टंप की तरफ चले गए और पिकअप शॉट खेला उन्होंने, दूर जाती हुई गेंद स्क्वेयर लेग फील्डर के ऊपर से 6 रनों के लिए। महेश भोला के बैट से यह 4th छक्का और छलांग मारता हुआ स्कोर जय बजरंग स्पोर्ट्स कारीबली टीम का 49 रन 2 विकेटों के नुकसान पर। ये देखिए चहलकदमी की, थोड़ी सी ऑफ स्टंप के बाहर आ गए। ओहो हो, जितनी बार इसको दिखाया जाएगा उतनी बार और ज्यादा देखने का मन करेगा। जय बजरंग कारीबली टीम के लिए काफी सारी शुभकामनाएं आती हुई, संदीप पाटिल, पप्पया खारिक इनकी ओर से, जो कि मशहूर खिलाड़ी भी है। इस बार अराउंड द लेग्स बोल्ड होते हुए अच्छी वापसी करते हुए गेंदबाज कमलेश, लेकिन महंगे साबित हुए हैं इस ओवर में और इसके साथ ही ये पारी समाप्त होती हुई। 49 रन बनाए हैं 3 विकेटों के नुकसान पर कारीबली टीम ने, एक अच्छा स्कोर और ठीक 50 रनों की चुनौती 4 ओवर्स में यह मुकाबला जीतने के लिए के स्पोर्ट्स वालचिंद के सामने। आइए चलते हैं अगले मैच के टॉस की तरफ। खेलने वाली टीमें हैं खारबाव टीम और जू नांदुर की। व्यासपीठावर उपस्थित मिस्टर संदेश जाधव यांना मी विनंती करतो आपण टॉस बॉक्स मध्ये यायचा आहे, आपल्या शुभास्ते या सामन्याची नाणेफेक होईल। मिस्टर संदेश जाधव हुआ यांना विनंती असेल आपण टॉस बॉक्स मध्ये यायचं आहे। वेलकम सर। दोन्ही संघांच्या माहितीसाठी मी कॉइन दाखवतोय, एका बाजूला वकी स्पोर्ट्स मापोली आणि एका बाजूला मापोली ट्रॉफी 2018। जुन अंदुरकी संघाचा हा दुसरा सामना असेल। मयूर कॉल देत आहेत, मापोली ट्रॉफी असा कॉल आहे, मागे गेलाय कॉइन आणि वकी स्पोर्ट्स मापोली आलेला आहे। तर
नाणेफेक जिंकले या ठिकाणी प्रणयने. थँक्यू सर, आपल्याला विनंती असेल आपण व्यासपीठावर जायचं आहे. खारबाव संघाने या ठिकाणी नाणेफेक जिंकले. या कॅप्टन काय निर्णय? क्षेत्ररक्षण. मापोली ट्रॉफीची चर्चा सर्वत्र चालू आहे, त्यामध्ये आपलं सुद्धा मत आम्ही जाणू इच्छितो. अतिशय सुंदर आयोजन केलेलं आहे. समोरच्या संघाला किती धावांपर्यंत थांबवण्याचा प्रयत्न असेल? आम्ही कमीत कमी धावांपर्यंत रोखण्याचा प्रयत्न करू. थँक्यू प्रणय. मयूर, पहिला सामना आपण जिंकला, काय वाटतं कुठे चुका झाल्या होत्या का? चुका तर कुठेच झाल्या नव्हत्या, बरोबर खेळलेले सगळे. प्रथम फलंदाजी करायची, आपल्याला किती धावांपर्यंत जाण्याचा आपला प्रयत्न असेल या सामन्यात? 40+ जाण्याचा प्रयत्न करू. आपल्या संघामध्ये काही चेंजेस? नाही, तेच खेळाडू. आणि एन्जॉय करता आपण मापोली ट्रॉफीला? खूप खूप एन्जॉय करतोय. थँक्यू बुवा अँड ऑल द बेस्ट मयूर. दोन्ही संघांना हार्दिक शुभेच्छा. नाणेफेक झालेली आहे पुढील सामन्याची, आणि नाणेफेकमधून समाचार असा आहे की खारबाव संघाने नाणेफेक जिंकले, प्रथम गोलंदाजी करण्याचा निर्णय. बॅक टू कॉमेंट्री बॉक्स. चलते हैं फिर से ग्राउंड में, जहां पर मैच चल रहा है जय बजरंग कारिवली और केके स्पोर्ट्स वालचिंद के बीच में. ठीक 50 रनों का टारगेट इस मैच को जीतने के लिए वालचिंद टीम के सामने. 12.50 रन प्रति ओवर के हिसाब से रन बनाने की चुनौती. सलामी बल्लेबाज आ चुके हैं क्रीज पर, केतन और सागर. गेंदबाजी की शुरुआत करेंगे परशु. बल्लेबाजी में भी पारी की शुरुआत की थी लेकिन ज्यादा बड़ा योगदान नहीं दे पाए, 7 रन बनाए. सलामी बल्लेबाज ज्यादा कुछ कर नहीं पाए थे लेकिन कैप्टन महेश भोला ने शानदार बल्लेबाजी की. 31 रनों का योगदान दिया महेश ने. कप्तानी पारी खेली है और एक अच्छा स्कोर खड़ा किया है जय बजरंग कारिवली टीम ने. थोड़ा सा वार्म अप करते हुए गेंदबाज स्ट्राइक लेने की तैयारी में इस समय केतन. दाहिने हाथ के बल्लेबाज है और गैप्स ढूंढ सकते हैं, टेक्निक अच्छी है उनके पास, बड़े बड़े शॉट्स भी लगा सकते हैं. बड़ी जिम्मेदारी रहेगी दोनों भी सलामी बल्लेबाजों के कंधों पर. खास तौर पर पावर प्ले का ओवर बहुत महत्वपूर्ण रहेगा. इस ओवर में ज्यादा रन्स बनाते हैं तो निश्चित रूप से एक अच्छा रन चेज देखने को मिलेगा. पेवेलियन एंड से मैच की पारी की पहली गेंद लेकर. थोड़ा सा अतिरिक्त उछाल, सीधी निकल गई थी ऑफ स्टंप के बाहर. गेंद की लाइन में नहीं आ पाए थे बल्लेबाज, थोड़े से हक्के बक्के और भौचक्के रह गए क्योंकि उछाल थोड़ा सा ज्यादा मिला था वहां पर गेंदबाज को. और ये खासियत रही है इस विकेट की. अगली गेंद राइट आर्म ओवर द विकेट, पुल किया लेकिन मिस टाइम शॉट. मिड ऑन पर फील्डर मौजूद, कोई गलती नहीं, आसान सा कैच और दूसरी ही गेंद पर झटका लगता हुआ केतन के रूप में वालचिंद टीम को. खाता भी नहीं खोल पाए, निराश किया अपने फैंस को, अपने समर्थकों को. बॉडी वेट पूरी तरह से बैकफुट पर ट्रांसफर नहीं कर पाए थे, जितना पीछे और बॉडी को झुकाना चाहिए था उतना झुका नहीं पाए थे. ये देखिए लगभग सीधे ही खड़े थे, बैकफुट पर ही खेले लेकिन बिल्कुल सीधे खड़े रह गए थे. और फिर से अतिरिक्त उछाल जो था उसने तंग किया, टॉप एज लगा और एक आसान सा कैच वहां पर पूरा किया मिड ऑन पर फील्डर ने. सरल अवसर था विवेक के लिए, उन्होंने कोई गलती नहीं की. नए बल्लेबाज नंबर 3 पर खेलने के लिए आए हैं जयेश.
तो अब जिम्मेदारी जयेश के कंधों पर आ गई है। सकारात्मक सोच रखनी पड़ेगी 50 रन बनाने के लिए। सागर बायत के बल्लेबाज है इस समय स्ट्राइक पर। दूर से खेलने का प्रयास, थोड़ी सी जगह जरूर थी लेकिन कनेक्ट नहीं कर पाए। फुटवर्क की कमी, क्रीज बॉक्स में से ही बैट चलाया वहां पर बैट्समैन सागर ने। सागर और जयेश इस समय क्रीज पर। आने वाले बल्लेबाजों में हम देखें तो अनुभवी कमलेश खाना बाकी है, निखिल एक अच्छे बल्लेबाज है, लेकिन इन दो बल्लेबाजों को अच्छी पार्टनरशिप बनानी पड़ेगी। अभी तक खाता नहीं खुला है। इस बार अंदर की तरफ लाए, बढ़िया गेंदबाजी, गेंद की दिशा में चतुराई भरा परिवर्तन। इससे पहले सीधी गेंद की थी ऑफ स्टंप के बाहर, ये गेंद कोण बनाकर अंदर की तरफ लाए, तो ये एक चालाकी होती है गेंदबाज की। जो अनुभव है परशु के पास वो पूरी तरह से झुकते हुए अपनी टीम के हित में। अभी तक एक भी रन खर्च नहीं किया है, लाजवाब गेंदबाजी। इस बार उठा दिया है मिड ऑफ के ऊपर से फील्डर पहुंचते हुए, जी नहीं पहुंच पाए, थोड़े से दूर रह गए। चार चार खिलाड़ी दौड़े हैं और चौका बचाने में कामयाब। चार चार खिलाड़ी दौड़े थे और चौका बचाने में कामयाब रहे। तीन रन पूरे किए सागर ने, अब जाकर खाता खुलता हुआ केके स्पोर्ट्स वालचिन टीम का। तीन रन एक विकेट के नुकसान पर। पावर प्ले के ओवर में अक्सर ये उम्मीद की जाती है कि बल्लेबाज आक्रामक बैटिंग करेंगे, उनको ज्यादा चौके छक्के मिलेंगे, लेकिन ज्यादातर होता यह है कि गेंदबाज हावी रहते हैं, विकेट गिरते हैं, कभी कभार ही ज्यादा रन बनते हैं पावर प्ले के ओवर्स में। पावर प्ले की आखिरी गेंद आप वाली, उठा दिया है उसको गैप में फील्डर को, हो क्या बेहतरीन फील्डिंग। मुझे तो ऐसे लगा कि एक बाउंस पर गेंद बाउंड्री के बाहर जाएगी, लेकिन फील्डर के तो मानो हाथ में चिपक गई गेंद बाउंस पर। निश्चित रूप से दो रन बचाए वहां पर। हरेश ने दो रन बचाया है अपनी टीम के लिए। ये देखिए टाइमिंग अच्छी थी, प्लेसमेंट भी बढ़िया था, लेकिन बहुत तेजी से पहुंचे वहां पर, कमाल की फील्डिंग। अपनी दाई तरफ दौड़े थे हरेश। एक ओवर का खेल समाप्त, 50 रनों का पीछा करती हुई वालचिन टीम, केवल 5 रन एक विकेट के नुकसान पर। जी हाँ, वी फॉर विक्ट्री, और ये विक्ट्री मापोली ट्रॉफी की। प्रतीक पाटिल वहां पर नजर आते हुए टिम्बवली टीम के, बहुत अच्छे फॉर्म में है ग्रामीण क्रिकेट में खासतौर पर। देखिए कितनी जबरदस्त मुस्कान है इनके चेहरे पर। वीआईपी डाइस का ये मंजर। ये अगले मैच में खेलने वाले खिलाड़ी है प्रणय खारबाव, टीम के कैप्टन, बहुत अच्छे बल्लेबाज है, अच्छे खिलाड़ी है। समय का पूरा ख्याल रखना है, 20 मिनट में आपको 4 ओवर्स पूरे करने हैं अथवा पेनल्टी घोषित की जा सकती है। आज एक मुकाबला हमने देखा कि ड्रेस पेनल्टी 2 रनों की लगी थी, उस 2 रनों की वजह से मैच से हाथ धोना पड़ा था डीबी स्पोर्ट्स कुरुन को, नामदेव स्पोर्ट्स डूंगी टीम ने उनको मात दी। सिर्फ 2 रन जो अंतर था वो पेनल्टी के 2 रन थे। शॉर्ट गेंद और काफी दूर से लपेटा उसको, गेंद की लाइन के अंदर नहीं आ पाए थे बैट्समैन, और बैट्समैन यहां पर 2 रन कंप्लीट करते हुए, जी नहीं 1 ही रन लिया है।
एक ही रन लिया है वहां पर बैट्समैन ने, रन संख्या मात्र 6, अभी भी 44 रन चाहिए, गेंदे बची है 17। महेश बोला जिन्होंने 31 रनों की बेहतरीन पारी खेली अपनी टीम के लिए। बढ़िया गेंद लेकिन ज्यादा टर्न हुई, सोच अच्छी थी, बैक ऑफ द हैंड लेग ब्रेक गेंद थी, लेग कटर, अलग अलग तरह की धीमी गति की गेंदे करते हैं गेंदबाज, कुछ ऑफ कटर करते हैं, कुछ लेग कटर करते हैं, कुछ थोड़ा सा साइड में रखते हैं उंगलियों को और गति निकाल लेते हैं, आजकल तो नकल बॉल भी देखने को मिलता है। इस बार स्लॉग किया है, बढ़िया टाइमिंग, 6 रन, शानदार शॉट, ऐसे शॉट्स की जरूरत है, हर ओवर में कम से कम एक या दो ऐसे शॉट्स चाहिए केके स्पोर्ट्स वालचिन टीम को यदि मैच जीतना है तो। रन संख्या बढ़ती हुई 13 रन एक विकेट के नुकसान पर। जयेश जो कि अच्छे स्ट्राइकर है टेनिस क्रिकेट बॉल के, अपनी गुणवत्ता सिद्ध करते हुए इस शॉट पर। ऑन साइड में देखा जाए तो 4 फील्डर्स बाउंड्री पर नजर आते हुए। पांच फील्डर्स, ओ फिर से कनेक्ट किया, बढ़िया शॉट, एक और छक्का। खेल में गर्मी पैदा करते हुए यहां पर बल्लेबाज जयेश, दो गेंदों पर लगातार 2 छक्के, और अब जो प्रेशर बल्लेबाजों पर था पहले ओवर में वो प्रेशर गेंदबाज पर आता हुआ, यही तो मजा है क्रिकेट खेल का, जो प्रेशर है एक दूसरे पर ट्रांसफर करने की कोशिश होती है खिलाड़ियों की। देखिए किस तरह से शॉट खेला है, ऑफ स्टंप के बाहर से लपेटा, यहां पर तकनीक ज्यादा मायने नहीं रखती है, सिर स्थिरता, टाइमिंग अच्छी थी, ताकत भी झोंक दी थी, और टाइमिंग और ताकत एक स्ट्रोक में हो तो फिर क्या कहने। स्कोर अब 19 रन, 31 रनों की और जरूरत, गेंदे बची है 15। महंगे साबित होते हुए महेश भोला, उन्होंने जिस तरह से शॉट्स खेले बड़े बड़े, बिल्कुल वैसे शॉट्स उनके विरुद्ध खेले जा रहे हैं। छक्कों की हैट्रिक पर जयेश, ओ गति परिवर्तन, किनारा लगा था बैट का लेकिन विकेट कीपर के थोड़ी सी दूर से जाती हुई गेंद, एक रन। फिर से छक्का लगाने की कोशिश थी लेकिन महेश बोला भी अनुभवी गेंदबाज है, वापसी करना वो भी जानते हैं, अनुभव है उनके पास, वेरिएशंस है। बढ़ता हुआ स्कोर 20 रन एक विकेट के नुकसान पर। अच्छा मैच होता हुआ के स्पोर्ट्स वालचिंद और जय बजरंग कारिवली के बीच में, इसके बाद खारबाव और चू नंदुर के बीच में एक बड़ा मैच। दाएं और बाएं हाथ की जोड़ी है क्रीज पर, सिंगल जब भी बनता है तो फील्ड में परिवर्तन होता है। हल्की सी शॉट थी, काफी दूर से खेला है, गेंद हवा में, ओ अच्छी कोशिश थी लेकिन हाथ से छिटकती हुई गेंद, थ्रो करने की क्या आवश्यकता पड़ेगी, जी हाँ, और यहां पर रनआउट की अपील, उंगली ऊपर उठती हुई अंपायर की, बैट्समैन रनआउट। 2 रन लिए थे, तीसरे रन की कोशिश की, पहुंच नहीं पाए अपने क्रीज में, दूसरे विकेट का पतन होता हुआ वालचिन टीम के। स्कोर 22 रन एक विकेट के नुकसान पर। नए बैट्समैन कमलेश जिनका इंतजार कहीं ना कहीं दर्शक भी कर रहे थे, खासतौर पर जो लोग वालचिन गांव में इस समय टीवी पर मैच देख रहे हैं, यूट्यूब के माध्यम से उनके जो फैंस मैच देख रहे हैं, कमलेश के आने का इंतजार कर रहे थे, और अब कमलेश मैदान के अंदर पहुंचते हुए, लेकिन बड़ा नुकसान हुआ है क्योंकि जयेश बहुत बढ़िया बैटिंग कर रहे थे, 2 छक्के लगा चुके थे, 15 रन बनाकर आउट हुए, उनका कहीं ना कहीं विकेट पर टिके रहना बहुत जरूरी था वालचिन टीम के लिए, क्योंकि एक तरह से सेट बैट्समैन थे, अच्छे टच में नजर आ रहे थे और अपनी टीम को निश्चित रूप से जीत की जो रेखा है उसके पार लेकर जा सकते थे। इस
पार जाने दिया, बैट्समैन ने खेलने की कोशिश नहीं की। अंपायर की तरफ आशा भरी निगाहों से देख रहे थे कि अंपायर वाइड घोषित करेंगे, लेकिन अंपायर भी अपने कर्तव्य से बंधे हुए हैं। डॉट बॉल से ओवर की समाप्ति, दो ओवर के बाद 22 रन दो विकेटों के नुकसान पर। आप देख रहे हैं इस समय मापोली ट्रॉफी 2018 टूर्नामेंट का चौथा दिन, ये वीआईपी डाइस का मंजर। जी हाँ, थम्स अप करते हुए वहां पर खिलाड़ी मेहमान। एक खुशी का माहौल बनता है जब भी मापोली ट्रॉफी होती है। बचे हुए दो ओवर्स में 28 रनों की जरूरत, 14 रन प्रति ओवर के हिसाब से अब रन बनाने हैं। गेंदबाजी में यहां पर परिवर्तन होगा और वार्म अप करते हुए मैदान के अंदर इस समय हम देख रहे हैं पंकज। पंकज जो कि एक बहुत ही प्रसिद्ध खिलाड़ी है, महिंद्रा स्पोर्ट्स के लिए खेलते हैं, हम देखते हैं उनको सिटी क्रिकेट में, लेकिन अपने गांव के लिए इस समय खेलते हुए जय बजरंग कारिवली के लिए। यस, आपका भी नंबर आएगा। अजय कदम थे वहां पर, बहुत अच्छी गेंदबाजी की थी पहले मैच में आज, और अच्छी बल्लेबाजी भी की थी, मैन ऑफ द मैच भी रहे थे लोनार टीम के लिए। यह मैच अभी भी रोचक स्थिति में बना हुआ है, 12 गेंदे और जीतने के लिए 28 रनों की जरूरत। पंकज की पहली गेंद, तेज गेंद थी, उसको मोड़ दिया है बैकवर्ड ऑफ द स्क्वायर ऑन साइड में, फील्डर पहुंचे जरूर, थ्रो किया उन्होंने, स्टंप्स भी खेले, विकेट कीपर ने अपील भी हुई, लेकिन अंपायर की सहमति नहीं, दो रन पूरे। अब यहां से लड़ाई एक एक रन के लिए है। रन संख्या आगे जाती हुई 24 रन, अब 11 गेंदों में 26 रनों की जरूरत है। अक्सर चर्चा होती है जब कम गेंदों में ज्यादा रन चाहिए होते हैं, तब चर्चा होती है कि चौको छक्कों की जरूरत है, लेकिन जब मैच समाप्त होता है तो पता चलता है कि ये जो सिंगल डबल्स भी बल्लेबाजों ने लिए हैं वो भी कितने महत्वपूर्ण है, क्योंकि हर गेंद पर तो ये संभव नहीं है कि बैट्समैन चौका छक्का ही जड़े। शॉर्ट गेंद, बढ़िया गेंद थी, इस बार चाकते रहो का आदेश दिया है बैट्समैन को, अच्छी रफ्तार और डायरेक्शन बहुत बढ़िया। पंकज फिर से, इस बार आगे रखा, शानदार गेंदबाजी, अपील और अंपायर की उंगली ऊपर उठती हुई, बैट्समैन आउट। सागर लौटते हुए पेवेलियन की दिशा में, सलामी बल्लेबाज, ज्यादा कुछ योगदान दे नहीं पाए, कुछ डॉट बॉल्स भी खेली थी उन्होंने, दबाव बढ़ रहा था उनके ऊपर और उस दबाव में अपना विकेट गवाते हुए। एक तरह से सेटअप भी किया था पंकज ने, पिछली गेंद पूरी तरह से बैकफुट पर ढकेल दिया उनको शॉर्ट पिच गेंद से, और ये गेंद आगे रखी, ये देखिए किस तरह से विकेट प्राप्त किया है, थोड़ा सा राउंड आर्म किया था, अंदर आई गेंद और अंपायर के मुताबिक इनसाइड एज लगा, विकेट कीपर ने कोई गलती नहीं की। चौबीस रन तीन विकेटों के नुकसान पर, नए बल्लेबाज निखिल आए हैं, ये महत्वपूर्ण जोड़ी रहेगी, लेकिन निखिल के पास सेट होने का मौका नहीं है क्योंकि गेंदे 9 बची है, रन चाहिए 26। लोअर पुल टॉस उछाल दिया है सामने, पहले बाउंस पर फील्डर के ऊपर से गलती कर बैठे लॉन्ग ऑन पर फील्डर, 4 रन। महत्वपूर्ण बाउंड्री आती हुई, जरूरत है ऐसे शॉट्स की, चौको छक्कों की, स्कोर बढ़ता हुआ 28 रन तीन विकेटों के नुकसान पर,
जीतने के लिए अब 8 गेंदों में 22 रन चाहिए। टाइमिंग अच्छी थी और फील्डर कैच के लिए संभवतः जाना चाहते थे। देखिए कितना पीछे अंतर था, बाउंड्री पर खड़े रहते तो शायद बाउंस पर फील भी कर सकते थे, लेकिन पहले ही बहुत जल्दी दौड़ गए थे आगे, उनके ऊपर से निकली बाउंस पर 4 रनों के लिए। निखिल ने चौके से अपना खाता खोला है, आत्मविश्वास भी बढ़ेगा इस स्ट्रोक से। काफी ज्यादा समय लेते हुए कारिवली टीम के कैप्टन, समय का आपको ख्याल रखना है। लॉन्ग ऑफ को सीधा किया है, लॉन्ग ऑन बाउंड्री पर एक खिलाड़ी, डीप मिड विकेट, दोनों के बीच में भी एक फील्डर नजर आता हुआ, एक डीप बैकवर्ड स्क्वायर लेग है। पंकज की अगली गेंद राइट आर्म ओवर द विकेट, हाफ वाली हवा में खेला है, फील्डर मौजूद है डीप मिड विकेट की दिशा में, और फील्डर के ऊपर से एक और चौका, 2 गेंदों पर 2 चौके, 2 ऐसे स्ट्रोक्स जिनको रोका जा सकता था लेकिन फील्डर्स रोक नहीं पाए हैं, और निराश है वहां पर गेंदबाज अपने फील्डर से। 32 रन 3 विकेटों के नुकसान पर, ये देखिए ऑन साइड में हवा में खेला हुआ स्ट्रोक था, बाउंड्री बचाने की कोशिश में पीछे पीछे, लेकिन अवसर नहीं था। तो दुविधा में थोड़े से फील्डर्स भी रहते हैं। एक बात यह भी है कि निव्या बॉल में भी थोड़ा सा स्पंजी बाउंस ज्यादा रहता है, जब ऊपर से गेंद आती है, हवाई शॉट जब आता है, यहाँ पर आउटफील्ड भी ठोस है, उस वजह से भी उतना आसान नहीं है बाउंड्री पर बाउंस पर फील करना, अनुमान लगाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है कि कितनी ऊपर उठेगी गेंद टप्पा पड़ने के बाद। लेकिन 4 रन तो 4 रन होते हैं ना, 2 चौके आ चुके हैं, 18 रन चाहिए अब 7 गेंदे शेष। तनाव बढ़ता हुआ, दिलचस्पी और भी बढ़ती हुई खेल में, रोचकता बढ़ती हुई, अब यह मैच किसी भी टीम के झोली में यहां से जा सकता है। पटकी हुई गेंद और वाइड, देखा कि 2 गेंदे आगे रखी है, 2 चौके लगे हैं, कुछ अलग करने का प्रयास, पीछे रखा लेकिन दिशाहीन गेंद थी, अतिरिक्त रन मिलता हुआ वालचिन टीम को, रन संख्या 33 3 विकेटों के नुकसान पर। पंकज इस बार तेज गेंद थी, तेज है लेकिन दिशा पर कंट्रोल नहीं, फिर से वाइड, दबाव महसूस करते हुए। हालांकि 2 चौके जो लगे, दोनों गेंदे खराब नहीं थी, लेकिन कहीं ना कहीं फील्डर्स का जो अनुमान था वो थोड़ा सा गलत था, साथ ही बल्लेबाज की किस्मत भी अच्छी थी कि बाउंस पर फील्डर के ऊपर से गेंद चली गई, लेकिन जब चौके लगते हैं तो दबाव महसूस करते हैं गेंदबाज। अब 16 रनों की जरूरत, 7 गेंदे शेष, लीजिए अब तो हदी हो गई, एक और वाइड, हैट्रिक हो गई वाइड्स की, लेकिन मैं बताना चाहूंगा कि हैट्रिक्स के लिए इनाम है वो चौको छक्को और विकेट्स की हैट्रिक के लिए है। देखिए बल्लेबाज चौकों की हैट्रिक पर है, ये तो मैं भी भूल गया था क्योंकि 3 वाइट गेंदे जो कर दिया यहाँ पर पंकज ने, चौकों की हैट्रिक के लिए 777 रुपयों का चेक दिया जा रहा है फराज ठानवल साहब की ओर से। क्या चौकों की हैट्रिक पूरी कर पाएंगे बल्लेबाज निखिल, आइए देखते हैं। ये भी वाइट गेंद हो जाती, बल्ला चलाया उन्होंने और 1 रन, तो लंबा चौड़ा ओवर उनका समाप्त होता हुआ, महंगे साबित हुए पंकज अपने ओवर में। 3 ओवर के बाद 36 रन 3 विकेटों के नुकसान पर, आखिरी ओवर में वालचिन टीम को चाहिए 14 रन, चेसिंग कंपलसरी है। क्या कुछ होगा मैच के इस आखिरी ओवर में, किसकी होगी हार और किसकी रहेगी जय जयकार, सब कुछ आप तक पहुंचाएंगे मेरे साथी कॉमेंटेटर जकीन आचन। धन्यवाद अजय भारत। तो 6 गेंदे 14 रनों की जरूरत के वालचिन को। तो दोपहर के सत्र में मैं जकीना चंद अपने साथी कमेंटेटर अजय भारत के साथ महापोली ट्रॉफी 2018 में आए हुए तमाम मेहमान, खिलाड़ी, दर्शक जो ग्राउंड पे उपस्थित है, जो दर्शक टीवी पर बैठकर मैच का आनंद लेते हुए और जो दर्शक YouTube के माध्यम से मैच का मजा ले रहे, हम का हार्दिक स्वागत। ये
खूबसूरत सी ट्रॉफी दिखाई जा रही है, मैन ऑफ द मैच की ट्रॉफी जो इरफान पिंपलास्कर द्वारा स्पॉन्सर की गई। उसी के साथ साथ चेसिंग कंपलसरी है, इस बात का ध्यान रखना है। तो 6 गेंदे 14 रनों की जरूरत। दो बल्लेबाज कमलेश और निखिल बल्लेबाजी करते हुए गेंदबाजी का भार संभाले हुए है। भूषण 6 गेंदे 14 रनों की आवश्यकता। इस बीच हमारे दरमियान अरबाज सुसे जो कि पेशे से टीचर है, उनका आगमन होता हुआ, उनका 2018 महापोली ट्रॉफी में हार्दिक स्वागत। भूषण बहुत ही रोमांचक स्थिति में मैच पहुंचता हुआ, समय के मामले में सहयोग करना है। निखिल पिछली बार लेके आए थे पंकज, काफी दिशाहीन गेंदे की थी उन्होंने। भूषण फील्डिंग में लगातार परिवर्तन होता हुआ, लॉन्ग ऑन वाइडिश लॉन्ग ऑन जिसे क्रिकेट की भाषा में काउ कॉर्नर कहा जाता है, वहां पर एक फील्डर मौजूद, एक डीप मिड विकेट, एक डीप स्क्वायर लेग, एक शॉर्ट थर्मैन भूषण। निखिल के लिए इस बार लंबाई लेने की कॉपी कोशिश अपील हुई और विकेट गिरता हुआ वहां पर। बल्ले का एज लेकर गई थी गेंद, हल्का सा एज था और विकेट गिरता हुआ यहां पर निखिल का। 5 गेंदे 14 रनों की आवश्यकता। बहुत ही तेज गेंद थी, जगह पे से ड्राइव लगाने की कोशिश की, एक छोटा सा सिरा लेकर बल्ले का, विकेट कीपर भोला है मेरे ख्याल से के हाथ में, तो विकेट नंबर 4 गिरता हुआ नए बल्लेबाज। अवेश भूषण अपने बॉलिंग मार्क पर, फील्डिंग में लगातार परिवर्तन होता हुआ, सामना करेंगे अवेश। इस बार थोड़ा सा छोटी रखी थी गेंद को, ऑफ स्टंप से काफी बाहर जाती हुई, व्हाइट का इशारा आता हुआ, 22 के रूप में 1 रन मिला, कुल मिला के 2 रन स्कोर में बढ़ते हुए स्कोर जा पहुंचा 38 रन। 50 रनों का पीछा कर रही है यहां पर के वाल्शिन। पेस में परिवर्तन करने की कोशिश हुई थी भूषण द्वारा, थोड़ी सी शॉर्ट रही थी गेंद और दिशा से अपने भटकते हुए यहां पर। भूषण अपने ओवर की अगली गेंद, सामना करेंगे कमलेश। अभी तक अपना खाता नहीं खोला है कमलेश ने। भूषण वेपेडाइज एंड से 38 रन हो चुका है स्कोर। अपने ओवर की अगली गेंद कमलेश के लिए, इस बार ब्लॉक ऑन में फेंकने की कोशिश, फ्लाइटेड शॉट, वाइडिश ऑफ लॉन्ग ऑन पे बहुत ही बढ़िया कैच, विकेट गिरता हुआ यहां पे कमलेश का। विकेट नंबर 5 गिरता हुआ, दो फील्डर कैच के नीचे आए थे, वाइडिश लॉन्ग ऑन फील्डर ने समय पे भाप लिया और कॉल किया लॉन्ग ऑन के फील्डर को और एक अच्छा कैच यहां पे समाप्त किया। देखिए किस तरीके से ब्लॉक होल में फेंकने की कोशिश, बढ़िया संपर्क हुआ था लॉन्ग ऑन पर जाती हुई गेंद और बढ़िया फिनिश वहां पर। विकेट नंबर 5 गिरता हुआ कमलेश के रूप में। नए बल्लेबाज आए हैं कमलेश की जगह लेने विलास, जबकि भूषण की गेंदों का सामना करेंगे अवेश। 4 गेंदे 12 रनों की जरूरत, कंपलसरी ये 12 रन बनाने होंगे। भूषण रैपिड एसेंट से इस बार फिर से थोड़ा सा टर्न मिला, बीच में पड़ने के बाद ऑफ स्टंप पे कट भी गेंद, घूम गए वहां पे बल्लेबाज, डॉट होती हुई गेंद, प्रेशर बढ़ता हुआ अब अवेश पर। 3 गेंदे 12 रनों की आवश्यकता।
भूषण, तीन गेंदे 12 रनों की जरूरत। इस बार फुल टॉस गेंद, मौके का फायदा उठाया, बहुत ही बेहतरीन शॉट, बढ़िया करे गेंद बैकवर्ड ऑफ द स्क्वायर लेग बाउंड्री लाइन के बाहर जाती हुई 6 रनों के लिए। बहुत ही बढ़िया अवसर दिया आवेश को और उसका भरपूर फायदा उठाते हुए आवेश स्कोर 6 रन की मदद से जा पहुंचा 44 रन 44। दो गेंदे 6 रनों की जरूरत। देखिए हर गेंद पे मैच का रुख बदले होता है, किस तरीके से फुल टॉस गेंद थी और बहुत ही बढ़िया हुक शॉट, गेंद बाउंड्री लाइन के बाहर दूर जाती हुई 6 रनों के लिए मैच में वापस लाते हुए के वालचिन को आवेश। 44 रन दो गेंदे 6 रनों की जरूरत। भूषण तैयार वीआईपी डायसेंट से, दोपहर की सत्र में ये रोमांच भरता हुआ मैच, जय बजरंग कारिवली और के वालचिन के बीच में हर गेंद पे रोमांच बढ़ता हुआ मैच का। 44 रन भूषण तैयार हमसे दूर जाते हुए अपने ओर की अगली गेंद, सामना करेंगे आवेश। इस बार चेंज ऑफ पेस गेंद पैरों से टकराई, लेकिन लेग स्टंप को छोड़ती हुई गेंद थी, लेग बाइस का इशारा होता हम पैर द्वारा, एक रन स्कोर में बढ़ता हुआ स्कोर आगे जा पहुंचा 45 रन। अब एक गेंद 5 रनों की आवश्यकता, कंपलसरी 5 रन बनाने होंगे हर गेंद पे, मैच का पलड़ा कभी वालचिन तो कभी कारुली के। बहुत ही रोमांचक मैच दोपहर के सत्र में यहां पे दर्शकों को देखने को मिलता हुआ। एक गेंद 5 रनों की जरूरत और इस गेंद का सामना करेंगे विलास, एक लंबी हिट लेनी होगी, 5 रन अनिवार्य है, कंपलसरी 5 रन बनाने होंगे अगर वालचिन को ये मैच जीतना है। सामना करेंगे विलास। भूषण कंपलसरी 5 रन बनाने होंगे, इस बात का ध्यान रखे बल्लेबाज विलास। क्या गोल्डन सिक्स लगा पाते हैं विलास या एक बेहतरीन गेंद भूषण द्वारा। तो आखिरी गेंद 5 रनों की जरूरत, गेंदबाजी पे भूषण, सामना करेंगे आवेश सॉरी विलास। इस बार फुल टॉस गेंद थी, फायदा नहीं उठा पाए, सरकती हुई गेंद लॉन्ग ऑन पर और ये मैच जीत लिया जय बजरंग कारिवली ने। और इस मैच के मैन ऑफ द मैच है महेश भोला, बहुत ही बढ़िया बल्लेबाजी रही महेश भोला द्वारा, 31 रन बनाए अपनी टीम के लिए। बहुत ही रोमांचक मैच दोपहर के सत्र में, 13 गेंदों में 31 रनों की बहुत ही बढ़िया पारी खेली अपनी टीम के लिए। और महेश भोला को इनाम देंगे सिकंदर पटेल साहब, जो कि अभी यहां पर मैच के दौरान मौजूद हुए हमारे वीआईपी डाइस पर। महेश भोला बहुत ही बढ़िया बल्लेबाजी महेश भोला द्वारा, सिकंदर पटेल साहब से मैं गुजारिश करूंगा। तो इस मैच के मैन ऑफ द मैच है महेश भोला, सिकंदर पटेल साहब से मैं गुजारिश करूंगा।